हेलो गाइस वेलकम टू आवर टॉकीज बस चैनल तो आज हम बात करेंगे एक्ट्रेस हीना खान के बारे में तमन्ना चानी चुमो जले हीना खान दो अक्टूबर को 1987 में श्रीनगर जम्मू एंड कश्मीर में पैदा हुई उनकी एज चौंतीस साल है वो पेशे से एक एक्ट्रेस और मॉडल हैं उन्होंने बहुत सारे काम किए हैं जिनमें ये रिश्ता क्या कहलाता है जिंदगी की टू, बिग बॉस एलेवन, फियर फैक्टर खतरों के खिलाड़ी हैक्ड फिल्म उन्होंने बहुत सारे रियलिटी शोज बहुत सारे सीरियल्स मूवीज और वेब सीरीज की हैं उन्होंने बहुत प्यारा सा कश्मीरी सॉन्ग गाया है चलिए गाइज हम उनका प्यारा सा सॉन्ग सुनते हैं दीदारुख चुमोयम्ब जलेबम्बरो पचस् लजस वचने लजस्वच्छ चाने कले बंबरो तमन्ना च दीदारुख चुमोयम्बर् जले बम्बरो करानमा मा गत, वनान्यारस बथो अखकत करान्मा जूर्चु हुसनस गत वनान्यारस बथो अखकत ये दिल देवान गौचे पत बेस सिथिनार ले बंबरो ये दिल देवान गौचे पत अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलें थैंक यू